दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हवावी वाईफाई प्राइम 2018 मोबाइल का एंटीना केबल किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकालना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल ले। बैक कवर खोलने के बाद इसके सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। इसके ऊपर हिस्से के भी पेज खोलने हैं और नीचे हिस्से के भी पेज खोलने हैं। अगर एक भी पेज बाकी रहा और आप इसके कवर को खोलने की कोशिश करोगे तो अब ये इसका मेन बोर्ड भी डैमेज हो सकता है, इसके कवर भी डैमेज हो सकते हैं। तो ये कवर हटाने के बाद सबसे पहले अपनी इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट कर देना है। अब इसके नीचे हिस्से के जितने भी पेज है सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। पेज खोलने के बाद इसका एक कवर हटा दे और इसका जो चार्जिंग ये सब बोर्ड पे जो जैक लगा होता है एंटीना केबल का ये निकाल दे और मेन बोर्ड पे जो केबल है जैक वो निकाल ले और इसके केबल को बाहर निकाल ले। तो दोस्तों ये इसका एंटीना वायर है। अब इसमें दूसरा नया एंटीना वायर लगा ले और इसके जैक लगा ले। तो इसके नीचे सब बोर्ड पे जो जैक लगा होता है वो जैक लगा ले और मेन बोर्ड पे जो जैक लगा होता है वो लगा ले और एंटीना केबल को मोबाइल के पैनल में उसके मोबाइल के पैनल में इसके लिए मखसूस जगह बनी होती है, बिल्कुल उसी में इसको लेके जाए। अब इस पर एक कवर लगा ले और इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। अब इसकी जो बैटरी है वो कनेक्ट कर दे और इस ऊपर इसे पे मेन बोर्ड पे भी कवर लगा ले। तो दोस्तों इस पर भी आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। अब इस पर बैक कवर लगा ले। तो बैक कवर को इसको इस पर बिल्कुल सीधा रखकर साइडों से थोड़ा सा जोर दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है।